ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਨਵੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਚਲਣੀਆਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤੀਆਂ ਨੇ ਤਾਂ ਦੱਸਦੀਏ ਕਿ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਅੱਜ ਮੀਟਿੰਗ ਦੌਰਾਨ ਕੋਈ ਨਵੇਂ ਪਲਾਨ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ ਤੇ ਜਿਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਵੱਡੇ ਖੁਲਾਸੇ ਦੱਸਦੀਏ ਕਿ ਪ੍ਰਧਾਨ ਜਗਜੀਤ ਢੱਲੇਵਾਲ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇਹ ਡੁੰਗੀਆਂ ਸਾਜ਼ਿਸ਼ਾਂ ਰਚੀਆਂ ਰਚੀਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਇਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਜਦ ਤੱਕ ਸਾਡੀਆਂ ਮੰਗਾਂ ਪੂਰੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਉਦੋਂ ਤੱਕ ਇਹ ਧਰਨਾ ਸਮਾਪਤ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇਗਾ ਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਜਗਜੀਤ ਢਲੇਵਾਲ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇਹ ਵੱਡੇ ਖੁਲਾਸੇ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਪੂਰੇ ਮੁੱਦੇ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਸੁਣਦੇ ਆਂ ਹੋਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਹਰਿਆਣਾ ਸਰਕਾਰ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕੀ ਕਹਿਣਾ? ਅੱਜ ਇੱਕ ਅਖਬਾਰ 'ਚ ਖਬਰ ਛਪੀ ਹੈ ਕਿ ਹਰਿਆਣਾ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾ ਰਹੀ ਹੈ ਜੋ ਜਿੰਨਕੋ ਉਹ ਕਿਸਾਨ ਸੈਕਟਰ बोल ਰਹੀ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠ ਕੇ ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਦੀ ਢੀਮਾਂ ਜਿੰਨੀ ਢੀਮਾਂ ਹੈ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਚਰਚਾ ਕਰ ਰਹੀ ਹੈ। लेकिन ये बात मैं क्लियर कर दू पूरे देश के किसान को समझ रहे कि सबसे पहली बात ये कि तो ये हरियाणा गवर्नमेंट केवल हरियाणा का मामलों को उनको स्वागत कर सकती है लेकिन पूरे देश का नहीं कर सकती है। दूसरी बात अब हरियाणा गवर्नमेंट इतनी किसानों के प्रति सहेद थी तो भाई जब से आंदोलन शुरू हुआ आंदोलन शुरू होने से भी पहले जब से बार बार इनको मेमोरेंडम दिए जा रहे थे तब से क्यों ना किया लेकिन मामला क्या है मामला समझने की जरूरत है कि जब हमारा याद करिए दो हजार बीस इक्कीस का आंदोलन चल रहा था उस समय भी भाजपा में इनके जो एग्रीकल्चर मिनिस्टर थे उस समय भी वो ये किया करते थे आज बीस संगठन एग्रीकल्चर मिनिस्टर को मिले जिन्होंने ये कहा कि ये बिजली ये जो कानून आए तीन एग्रीकल्चर लॉ ये बहुत अच्छे हैं तो तुरंत लागू किया जाए कभी खबर आती है आज सौ से अधिक किसान संगठन एग्रीकल्चर से मिले उन्होंने मांग की कि ये तीनों कानून लागू किए जाए ऐसा हुआ करता है लेकिन ये पता हम जानते हैं कि सरकार के अपने ही पैदा किए हुए कुछ लोग जो अपने आप को किसान संगठन बताकर ऐसा सरकार की जोड़ी में बैठने का काम करते हैं वो होते रहे पहले भी होते रहे हो ले। लेकिन मैं सरकार को यह कहना चाहता हूँ सरकार सच में संजीदा है तो किसानों की ये जो मांगे हैं, इन बारह मांगों को जिनमें एमएसपी की गारंटी का कानून किसान ऋण मुक्ति और डॉक्टर स्वामीनाथन एक्ट और भारत से बाहर आए मजदूरों के लिए जो उनके उनकी जो मनरेखा की स्कीम के तहत उनके दिन दो सौ किए जाए सात सौ रुपए की दिहाई की जाए ये सब मांगे हैं और उसके साथ अब बहुत इम्पोर्टेंट मांग ये भी है ये बात बहुत जरूरी है कि जिन लोगों ने किसानों को भी गोलियां चलाई किसानों को शहीद किया किसानों की आंखें छीनी उन लोगों के खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए ये आंदोलन तब तक जारी रहेगा जब तक ये सब मांगे पूरी नहीं होती सरकार भले कितना मर्जी जोर लगाए इस आंदोलन को डिरेल डिरेल करने का एक आंदोलन नहीं होगा और जो संगठन मुझे नहीं पता कौन संगठन जा रहे हैं जो संगठन जा रहे हैं उनको सबसे पहले ये मांग रखनी चाहिए कि जिन अधिकार्डों को राष्ट्रपति मार के लिए हरियाणा गवर्नमेंट ने नाम किए हैं वो तुरंत वापस लिए जाए उनके खिलाफ कार्रवाई करने की तैयारी करें गोलियां चलाई जिन लोगों ने हमारे किया उन्हीं को आज सम्मान करने की बात हो रही है तो इन संगठनों को भी जो साथी आज बैठक में जाएंगे उनको पहले ध्यान देना चाहिए सो मेरा इतना ही है सरकार ये कोशिश मत करे इस आंदोलन को डिरेल कर जाएगी और अपने ही कुछ चाहते साथियों के उनको संगठन बताकर उनके माध्यम से ये आंदोलन डिरेल करने का प्रयास करेगी ये नहीं हो पाएगा ये आंदोलन तब तक जारी हो जाएगा जब तक किसानों की सभी मांगे पूरी नहीं हो जाती और हरियाणा के उन अधिकारियों के खिलाफ कार्रवाई नहीं होती जिन्होंने शुभकर्म की शहादत की हमारे ट्रैक्टर तोड़े हमारे प्यार सौ इक्कीस के साथ जख्मी किए जिन्होंने हमारे पांच नौजवानों की आंखों की रोशनी सीम छीनी उनके खिलाफ कार्रवाई हुई अधिक आवश्यकता